बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स को इस बात का कायल सबूत मिले हैं कि 19 नवंबर को होने वाले नागरोटा मुकाबले में मारे जाने वाले जैश मोहम्मद के चार दहशतगर्द वाकई में 200 मीटर लंबी और तकरीबन 8 मीटर गहरी पेशे वारा इंजीनियर जैर जमीन सुरंग की दरियाफ्त की मदद से बैन अलावी बॉर्डर की तरफ से पाकिस्तान से जम्मू और कश्मीर आए थे सुरंग का मुकाम बैनवानी सरहद से हिंदुस्तान की तरफ लगभग 160 मीटर दूर था और अंदाज़ा लगा गया है कि पाकिस्तान की तरफ यह तकरीबा 40 मीटर लंबा है आला सिक्योरिटी के मुताबिक सुरंग नई खोदी गई थी और ऐसा लगता है कि जैश के खुदकश हमलावरों ने पहली बार इसका इस्तेमाल किया था जहां अब खुफिया एजेंसियां दहशत गर्दों से बरामदशुदा मोबाइलों को समझने की कोशिश कर रही हैं सिक्योरिटी एजेंसियों के पास अब पाकिस्तान और जैश हमलावरों को मुलम साबित करने के लिए भी ठोस सबूत मौजूद हैं भारत पाकिस्तानी रेंजर्स के साथ भी सख्त एहतजाज करेगा जिन्होंने दरानंदाजी की इजाज़त दी हालांकि फिनंशियल एक्शन टास्क फोर्स फरवरी 2021 में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से हटाकर राहत देगा लेकिन भारत के जरिए इकट्ठा किए गए शवाहिद से साफ जाहिर होता है कि इस्लामाबाद जैश जैसे पाबंद तंजीमों की मदद से हिंदुस्तान के खिलाफ दहशत की सरपरस्ती करता है